experts saying that we are at the edge of the third wave. Unfortunately, the second wave is dissipated all over the India, and especially certain even rural areas also, and it's affected badly the healthcare system, and we have lost a lot of precious life, and including the healthcare and the doctors and paramedics. But now government is intensified the vaccination, and it's not the government's effort alone. I think it should be the collective effort. We should have a sincere effort from the population. Then only this would be able to intensify that. And we are able to do around 3.5%, more than 3.6% of people are fully vaccinated. That's not sufficient. In USA, UK, and also more than 45% of populations are vaccinated fully. I'm sure that this we are going to conquer this deadly against this virus, and going to get this medical efforts, and we are ready to, we should prepare for the third wave, and we should take all the precautions. Sir, with this, back to Dr. Vyagutta, and once again, I congratulate him for his sincere efforts. Thank you, Dr. Ashokan. Professor Vivek Gupta, my heartfelt thanks and kudos to you for organizing such seminars. I think we have already discussed a lot about the scientific aspects of COVID, but what I think, what is the most important thing that Professor Gupta is doing is taking care of our mind by organizing such beautiful musical soirees. I think it is not common for all of us to get patients during COVID times who comes to us with all sorts of, you know, symptoms of depression. And what Professor Gupta is doing, he is sending out through these programs a very important message. And that message is, you may be restricted physically during COVID time, but there is no harm to let your mind flow free. Professor Gupta, through these musical evenings, you are putting off the burden, a great burden from our mind for some time. And you are showing the way how to cope with these trying times in a better way. And I take this opportunity to request all of you to be present in Cardiological Society of India's program on 1st of July, Doctor's Day, where we're going to organize a seminar on cardiovascular health in COVID-19. And I request all your participation there. Thank you. Thank you very much. Okay, I think this is the time we can start our musical program, and I request everybody to stay back with us. Although I have got a lot of boomerangs still coming because this is going on Facebook Live, and it's also on Facebook Live of many other singers also. So may I request Mr. Kamal Khan and our Khushbu Yadav to please put on their video. Mr. Kamal Khan. Okay, Mr. Kamal, please introduce yourself. He's a singer of celebrity singer from Lucknow. He has arranged everything. He will be singing some good songs and from Lucknow. And Kamal ji, aap sun rahe hain mujhe? Ji, bilkul sun raha hu. Sun lo. Ye khoobsurat sangeet aapke liye. Shuru karo. पहला गाना कौन सा है बताइए जी. मैं एक वक्त ने किया ये शुरू कर रहा हूँ. चलिए शुरू करिए. उसके बाद खुशबू यादव जी उड़ीसा से गाएंगे. जी जी जी. Oh.
ने किया क्या हसी सितम तुम रहे न तुम हम रहे न हम बख्त ने किया क्या हसी सितम तुम रहे न तुम हम रहे न बेकरार दिल इस तरह मिले जिस तरह कभी हम जुदा थे बेकरार दिल इस तरह मिले जिस तरह कभी हम जुदा न थे तुम भी खो गए हम भी खो गए एक राह पर चल के दो कदम वक्त ने किया क्या हसी सितम तुम रहे न तुम हम रहे शुक्रिया थैंक यू जाएंगे कहाँ सोचता नहीं चल पड़े मगर रास्ता नहीं क्या तराश है कुछ पता नहीं सुन रहे हैं दिल तुम रहे न तुम हम रहे बहुत बढ़िया आपकी आवाज में थोड़ा सा बढ़ाई बहुत बढ़िया आप ये हम चाहेंगे थोड़ा इस पे आवाज में थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा आपकी प्यारों की आवाज ज्यादा आ रही है माइक की आवाज कम आ रही है अच्छा ठीक है मैं करता हूँ आप करिए आप खुशबू जी आप खुशबू जी आर यू लाइव यस आप कौन सा गाना सुनाने जा रही चलिए बताइए जी सबसे पहले तो मौजूद सारे लोगों को मेरा सादर प्रणाम डॉक्टर विवेक गुप्ता जी को मैंने मैंने थैंक्स किया उन्होंने मुझे गाने का मौका दिया मृणाल कांति दास जी मौजूद हैं उनको भी मेरा सादर प्रणाम अभी जो मैं गाना आपको सुनाने जा रही हूँ वो है ये समा समा है ये प्यार का किसी के इंतजार का जो कि लता मंगेशकर जी ने गाया है और उस पिक्चर का नाम है जब जब फूल खिले तो मैं चाहूंगी कि हर कोई एंजॉय करे उससे पहले मैं एक बार कंफर्म कर लेना चाहूंगी कि वॉइस क्लियर है या फिर कोई भी दिक्कत है इको वगैरह ठीक है बिल्कुल आवाज ठीक है और इको थोड़ा सा हो रहा है लेकिन फिर भी ठीक है इट्स टॉलरेबल अब ठीक है हाँ बेटर यस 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 अब सबको म्यूट हो जाइए कृपया करके ताकि डिस्टर्ब ना हो हाँ बढ़िया बढ़िया थैंक यू प्लीज गो अहेड अभी हमारे डॉक्टर कोई बंगाली गाना भी आता है तो गा दीजिएगा क्योंकि बंगाल से दो लोग जुड़े हुए हैं जी बिल्कुल मैं इसके बाद आपको बंगाली गाना जरूर सुनाऊंगी चलिए ठीक समा समा ये प्यार का
आवाज में थोड़ा गड़बड़ है। नहीं नहीं एक्चुअली ये रवि कपूर ये देखो प्लीज रिक्वेस्ट एवरीबॉडी टू अनम्यूट देमसेल्फ म्यूट करना कोई म्यूजिक कोई आइसोलेशन फंड हुआ है अरे खुशबू जी आपको अनम्यूट मैं अनम्यूट बाकी बात सबको म्यूट हो जाए कृपया करके क्योंकि डिस्टर्ब हो रही है वो वॉइस पूरा प्रॉब्लम कर रहा है। ठीक है आप एक्चुअली मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सबसे टू अनम्यूट देमसेल्फ मैं म्यूट ऑल कर दूं फिर आपको अनम्यूट कर दूंगा। हाँ सबको म्यूट कर दीजिए सिर्फ मुझे अनम्यूट करिए अभी। कहाँ है फिर तो दिखा इसका कहाँ है छोड़ दे इसको अपने को अनम्यूट कर लीजिए आप। हाँ जी मैं अनम्यूट हो गई हूँ। ठीक है नाउ एवरीबॉडी इज म्यूटेड। शुभी सिंह है शुभी सिंह प्लीज अनम्यूट देम शुभी सिंह डॉक्टर जुनैद प्लीज म्यूट योरसेल्फ शुभी प्लीज म्यूट देमसेल्फ देखो ना यहाँ पे नहीं आ रहे ना अब ठीक है चलिए प्लीज शुरू करिए सॉरी अनम्यूट हो जाने से पूरा प्रोग्राम पूरा म्यूजिक खत्म हो जाएगा इसीलिए कोई भी अनम्यूट ना हो जब मैं गा रही रहूंगी या कोई भी गा रहे होंगे तो उसके बाद आपको कुछ बोलना होगा तो आप म्यूट होके अनम्यूट करके कह सकते हैं जी। अब मैं चाहूंगी दोबारा से म्यूजिक को फिर से स्टार्ट करने के लिए प्लीज एंजॉय समा समा
बहुत अच्छा। हमारे साथ में हमारे मौसा जी जुड़ गए हैं, उनको आपको दिखाना चाहता हूँ। ये नासिक से जुड़े हुए हैं, हमारे हमारे प्रेरणा स्रोत भी हैं ये, हमारे मिस्टर एमसी मंगल। तो अब इनको हम वो कर देते हैं। तो डॉक्टर, अगला अगला गाना कौन सा गाएंगे आप? ठीक है, नमस्ते मौसा जी। तो मैंने कहा अगला गाना कौन सा गाना है आपको, आप बंगाली गाना कौन सा गाएंगी? उसके पहले हम जो है डॉक्टर देवव्रता राय के कोई वो हो तो उसके बाद कमाल खान गाना गाएंगे, लेकिन आप बता दीजिए कौन सा गाना गाएंगी अभी। इसके बाद मैं आपको सुनाना चाहूंगी जिंदगी प्यार का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। नहीं नहीं, नहीं नहीं नहीं, अभी एक बंगाली गाइएगा, बंगाली बताइए कौन सा गाएंगी। ट्रैक निकालना पड़ेगा, मैं उसका ट्रैक सर्च करती हूँ। तब तक सर्च करिए। कमाल साहब आइए प्लीज, मिस्टर कमाल खान साहब। कमाल खान सर, आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए। यस, la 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 ushwano ko khabar kya bekhudi kya chiz hai ushwano ko khabar kya bekhudi kya chiz hai फिर समझिए जिंदगी का चीज है होश वालों को खबर क्या बेखुदी क्या चीज है। से नजरें क्या मेरी रोशन फिजाए हो गई,
उनसे नजरें क्या मेरी रोशन फिजाएं हो गई। आज जाना प्यार की जादूगरी क्या इश्क की गिर समझिए जिंदगी का चीज है। खुलती जुल्फों ने सिखाई मौसमों को शायरी खुलती जुल्फों ने सिखाई मौसमों को शायरी झुकती आँखों ने बताया मैं कशी क्या इश्क कीजे फिर समझिए जिंदगी क्या चीज है। हम लोगों से कह न पाए उनसे हारे दिल कभी और वो समझे नहीं खामोशी क्या इश्क कीजिए फिर समझिए जिंदगी का चीज है। होशवारों को कब्र का बेखुदी क्या चीज है। शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू। जरा इस गाने के बारे में बता दिया करिए कमाल खान साहब सबको इतनी नॉलेज नहीं किसने गाना गाया है कब का है किस सन का है कमाल जी मेरी आवाज आ रही है क्या आवाज आ रही है मैंने कहा कि कौन सा कब का गाना है किसने गाया गाने का इंट्रोडक्शन भी दे दिया करिए सबको जानने के लिए जगदीश सिंह आपको बोलता है तो पहले कहीं दूर जब दिन ढलता सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए मेरे ख्यालों के आंगन में कोई सपनों की दीप जलाए दीप जलाए कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए कभी तो दिल कभी मिल नहीं पाते कहीं से निकल आए जन्म के नाते है मीठी उलझन करे अपना मन अपना ही हो के सही दर्द पर आए कहीं दूर जब दिन ढलता साज की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए
कभी कभी मेरे दिल कभी कभी मेरे दिल में चयाद आता है कि जैसे तुझको बनाया गया मेरे लिए तू अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं तुझे जमी पे बुलाया मेरे लिए कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता कभी कभी मेरे दिल में ये सुबह की घनी छांव है मेरी खातिर ये होंठ और ये पानी मेरी अमानत है कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है तो बाकी म्यूजिक के लोग और हैं आपकी आवाज बार बार ब्रेक हो रही है या तो रिकनेक्ट करिए या 4G यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये कंटिन्यूस आवाज ब्रेक हो रही है आवाज हाँ हाँ अच्छा आप खुशबू जी क्या तरीका है इसका बताइए सर अगर आपके माइक में आप सेटिंग कर सकते हैं तो उसका जरा सा इको कम करिए एक्चुअली इको की वजह से यहाँ पे हो क्या रहा है ये ऑलरेडी इस प्लेटफॉर्म में ना इको पूरा ही लो कर दीजिए नहीं उसका तो सुनाई नहीं दे रहा है लेकिन वो जो गा रहे हैं ना वो बीच बीच में कट रहा है या तो आप थोड़ा से करीब आ जाइए बॉक्स के कुछ गुनगुनाइए जरा सा mm-hmm.
खुशबू जी अपना गाना शुरू करिए आप। जी अभी जो है मैं एक बंगाली गाना सुनाने जा रही हूँ। आई होप जो लोग नहीं समझ पाएंगे वो तो अलग है, लेकिन जिन लोग यहाँ पे बंगाल से हैं या फिर जो बंगाली समझते हैं वो काफी एंजॉय करेंगे इस सॉन्ग को। ये किशोर कुमार का ही एक वर्जन है बंगाली का। ट्रांसलेट भी करिए क्या है इसका मतलब। Thank you.
इसका मतलब खुशबू जी आपको डॉक्टर अच्छा डॉक्टर रॉय या डॉक्टर दास आपका मतलब समझाइए क्या है व्हाट वाज दिस सॉन्ग अबाउट हिंदी में समझाइए इसका मीनिंग है जो आई एम योर लाइफ पार्टनर इन एंड यू विल बी विद मी फॉर डिकेड्स इयर्स आफ्टर इयर्स एंड विल बी स्टेइंग टुगेदर एंड दैट्स द थीम ऑफ द सॉन्ग इट्स अ सॉन्ग फ्रॉम one cinema called Amar Sangi. It was a very, very famous cinema as well as Bengali cinema as well as song also. So main theme is that I am with you. And this is very much commonly quoted song put in the video of the marriage ceremony. Because okay. I am with you and you are with me for decades and all together we'll be remaining there. Together, so that togetherness is expressed here. ये तो बहुत बड़ी बात है खुशबू जी को बंगाली भी आती इतनी अच्छी कि वो गाना गा लिया। बढ़िया बढ़िया गाई खुशबू जी प्रणाम आपको। प्रणाम जी। Yeah, congratulations, very good. Thank Wonderful. you so much. ये बिल्कुल जो है ना दिल में हो तुम आँखों में तुम बोलो तुम्हें कैसे चाहे दिल में हो तुम सांसों में तुम बोलो तुम्हें कैसे चाहे पूजा करो सजदा करो जैसे करो वैसे लाला वो गाना था एक्चुअली अच्छा ये वो वाला गाना है अच्छा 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 वेरी गुड ठीक है आप अभी डॉक्टर देवव्रता रॉय को पहली बार आए हैं बट ही इज ऑनररी सेक्रेटरी जनरल ऑफ कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया बहुत बड़ी पोस्ट है इनकी पूरे जो देश के कार्डियोलॉजिस्ट हैं उसके सेक्रेटरी हैं ऑनररी सेक्रेटरी फॉर दिस तो आई एम थैंकफुल दैट ही इज हियर अभी थोड़ी देर और रुकिएगा तो ऑनरेबल जोयल राम साहब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो जुड़े हुए हैं लेकिन वो इसको एंजॉय कर रहे हैं उनका मेरे फोन से बात हुई ही इज ऑल्सो द चेयरमैन ऑफ द Parliamentary Standing Committee for the Defence, and he's a former Tribal Affairs Cabinet Minister in the Modi government. He's a member of our. He's already listening to all the songs. So, ये अच्छी बात है. अभी दो लोग और जुड़ेंगे हमारे साथ में. जाहिर जोड़कर से बता दें. ठीक है. नमस्ते कर लिए उन्होंने. कमाल साहब, आप कौन सा गाना गाएंगे इसके बाद? मिस्टर कमाल. नहीं नहीं मैं वीडियो ऑफ करके ऑडियो वीडियो दोनों ऑफ करके. इशोदा का एक मोदी जी के गवर्नमेंट में ही वाज अ कैबिनेट मिनिस्टर इन द फर्स्ट टाइम दिस टाइम इज द चेयरमैन ऑफ द पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी फॉर डिफेंस एंड ऑफ कोर्स द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एंड द थॉरो जेंटलमैन ट्राइंग टू हेल्प एवरीबॉडी हमारे पर्सनल दोस्त भी हैं अब हम आगे साथ साथ हम आपको बता रहे थे मंत्री जी की ये मृणाल कांति दास साहब हैं क्योंकि ही इज अ इमीडिएट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द कार्डियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया फ्रॉम कलकत्ता और ये अपने डॉक्टर देवव्रता रॉय हैं ही इज अ Honorary Secretary of Cardiology Society of India और डॉक्टर अशोकन है जो कि हमारे दोस्त हैं और वेरी सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट फ्रॉम कैलिकट अशोकन डॉक्टर अशोकन तो सारे लोग जुड़े हुए हैं और बाकी और लोग भी जुड़ेंगे अभी हमने आदरणीय प्रधानमंत्री जी को आपके पीछे रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति को भी देख लिया इसमें चलिए गाने का जोर
कुछ और बात कहना चाहेंगे सर कोरोना वॉरियर्स के बारे में? नहीं नहीं, आप चलिए कैसे किया जाए, आप सुने पहले गाना वाना सुन ले, थोड़ा बहुत दिन भर का काम हुआ है। बहुत नमस्कार। हाँ नमस्कार जी, नमस्कार सबको नमस्कार। मैं तो गाना सुनने के लिए अभी जस्ट, अरे नहीं नहीं सर, बिल्कुल बिल्कुल गाना सुनिए, इसीलिए तो मतलब हम लोग तो आपके दीदार कर रहे हैं, आप गाना सुनिए सर। चलिए चलिए ठीक है ओके। आप भी कमाल खास, कमाल साहब अब आगे आप शुरू करिए। मैं किशोर दा का एक बहुत ही खूबसूरत सा आपके लिए गीत लेके आया हूँ और पेश कर रहा हूँ। आवाज ठीक आ रही है अभी? आवाज ठीक है? आवाज वो बताएंगे अपने जी जी। यस सर, यस जी जी, शुरू करूँ? हाँ शुरू करिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोग मुझे सुन रहे हैं, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब विवेक जी। रिम छिम के सावन सुनक सुनक जाए, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये गम, रिम छिम गिर सावन सुनक सुनक जाए, भीगे आज इस मौसम में लगी कैसी ये गम, रिम छिम गिर सावन। जब घुंघरुओं से बजती है बूंदे हमारे नमोदे, जब घुंघरुओं से बजती है बूंदे हमारे पर के नमो दे, कैसे देखे सपने नयन सुनक सुनक जाए, ठीक है आज इस मौसम में लगी कैसी ये झिम गिर सावन। मैं दिल में कैसे कह दे किसी से, दिल बन रहा है किसी अजनबी से, महफिल में कैसे कह दे किसी से, दिल बंध रहा है किसी अजनबी से, आए करे अब क्या जतन सुलग सुलग जाए, ठीक है आज इस मौसम में लगी कैसी ये गम, झिम गिर सावन सुलग सुलग जाए, ठीक है आज इस मौसम में
Thank you very much. This is my honor to invite aapne. I want to say hello to our very important senior cardiologist from Bombay. Dr. Dev Palajani has joined. I really thank him for joining this. He's one of the, I would say, one of the very senior most cardiologists from Bombay. Dr. Lal Kanti Das is saying hello to you. Apne ko unmute kar lijiye, just say a few words. Apne ko unmute kar lijiye, sir. You have to unmute yourself. Yeah, very nice. I really enjoyed this song. Very good, and congratulations to you for organizing such lovely programs, music programs in these very depressing times, and they will keep the spirits high, and I'm sure people will enjoy and spend the evening well. Congratulations to you. Thank you. Dr. Das, would you just say hello to him? Hello. Sir, namaskar. Namaskar. How are you? So I am good, sir. Very nice to see you, because everywhere it is the negativity due to the corona, and you have rightly said this will raise the spirit. I think we should enjoy this music, and this will take away all the negativity. Sir, and you are to join on 1st of July on Doctor's Day also. Sure, we will. Definitely, I will. Yes, yeah. Okay, thank you. So we go ahead with our song from Khushbu ji. Kamal sahab, aapka bahut badhiya kamal ka gana gaya aapne Kishore Kumar ka. Aur Vishal Srivastav bhi jud gaye hamare saath mein, jo ki shuru se hamare gaane gaate rahe hain. So I would now request Dr. Roy, would you like to say something to Dr. Dev? Hello. Hello. How are you? Fine, sir. Yeah, fine. And it is very nice to see you, sir. And as you have very happy to see Professor Gupta is presenting us with such a wonderful musical evening to keep our spirit high. Thank you so much for joining us today. Sure, definitely. Yeah. I am now taking Mr. Dilip Sen has joined. He's a very important celebrity music composer with 1700 इन्होंने गाने गाए हैं कुमार शानू के. आप थैंक यू फॉर कमिंग इन. हम लोग दो तीन गाने हो चुके हैं. दिलीप जी आप कुछ बोलिए, उसके बाद हम लोग फिर गाने लेंगे. आपका आने से जितने भी सिंगर है ना, वो उनका एक ही म्यूजिक डायरेक्टर फ्रॉम बॉम्बे. मुझे बाकी कोई दिख नहीं रहा है. हेलो. अच्छा आप. हाँ हेलो. हाँ जी. कैन यू सी अस और नो? मैं अपने आप को खुद ही देख रहा हूँ. आप व्यू में जाके गैलरी व्यू कीजिए. व्यू करिए. व्यू जो राइट हैंड कॉर्नर में है. अच्छा व्यू का जाके यू जस्ट क्लिक द गैलरी व्यू. अभी आए क्या? अभी सुन रहे हो मुझे? हाँ. मैं अभी मेरे स्टूडियो में बैठा हूँ. ओके. तो रिकॉर्डिंग चल रही थी मेरी. तो सबसे पहले तो आप लोगों को सबको मेरी तरफ से नमस्कार. और आज जितने भी अबू भाई आए हैं, सब महान महान हस्तियों को मेरा प्रणाम सलाम नमस्कार. ओम शांति. ओम नमः शिवाय. हमारे सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर जीएम दुआ भी जुड़े हुए हैं. आप नमस्ते कर रहे हैं इनको भी. वेलकम. और सर मैं आप लोगों की शान में एक गाना गाना चाहूंगा मेरा. अरे आपका तो आप गाएंगे. आप म्यूजिक डायरेक्टर जितना अच्छा गाना गा सकता है कोई नहीं गाना गा सकता. गाइए सर. हाँ तो अभी आपके लिए सब लोगों के लिए है ये. जितने कोरोना वॉरियर्स है उनके लिए तो है, मगर आज जितने अभिभाव मतलब महान हस्तियां जो आई हुई है उनके लिए भी है. अगर आसमां तक मेरे हाथ जाते तो कदमों में तेरे सितारे बिछाते. कहीं दूर परियों की नगरी में चलकर मोहब्बत का एक आशियाना बनाते. अगर आसमां तक मेरे हाथ जाते तो हम चांदनी से ये राहें सजाते. कहीं दूर परियों
की नगरी में चलकर मोहब्बत का एक आशियाना बनाते, अगर आसमां तक मेरे हाथ जाते, होठों पे बस तेरा नाम है, तुझे चाहना मेरा काम है, तेरे प्यार में पागल हूँ मैं सुबह शाम, जानम I love you, you love me, I love you, you love me। तो ये सब आप लोगों का प्यार और आशीर्वाद मुझे चाहिए और मेरा सबको प्यार भरा नमस्कार, बहुत प्यार भरा नमस्कार। अब डॉक्टर साहब सबको आगे ले लीजिए, सब जितने भी महान कलाकार हैं आपके। जी अब आप ठीक है, दिलीप सेन साहब, समीर सेन साहब ये तानसेन की फैमिली के हैं, जो अपने संगीतकार तानसेन उनकी फैमिली के हैं, और इन्होंने 1700 गानों का म्यूजिक कंपोजिशन किया है, वन ऑफ द टॉप म्यूजिक कंपोजर ऑफ और म्यूजिक डायरेक्टर्स ऑफ इंडिया। डॉक्टर जी एम दुआ आपको एंजॉय कर रहे हैं और अब हम नेक्स्ट गाना लेंगे। डॉक्टर जी एम दुआ थोड़ा बहुत गाना गाते हैं तो एंड में इनका भी गाना लेंगे। आप डांस तो बहुत बढ़िया करते ही हैं। इधर विशाल श्रीवास्तव भी जुड़ गए हैं हमारे साथ में, आज ये बॉम्बे में है, आज दूसरे अटायर में है। विशाल जी नमस्ते। मैं सबसे पहले तो प्रणाम करता हूँ जितने भी देश दुनिया और हमारे देश के डॉक्टर्स, उनको सलाम करता हूँ, प्रणाम करता हूँ और बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ आदरणीय विवेक गुप्ता जी का। और विवेक जी आपका धन्यवाद, आपके आशीर्वाद से देख लीजिए मैं आदरणीय श्री दिलीप सेन साहब के स्टूडियो में हूँ, गाना डब करने की कोशिश कर रहा हूँ, उनसे सीख रहा हूँ और इस स्टूडियो के अंदर से मैं लाइव आया हूँ। और बस आशीर्वाद आप सभी का बना रहे। बहुत बढ़िया दिलीप जी, आज रिकॉर्डिंग शुरू कर दी क्या इनकी गाने की? गाना हो भी गया, रिकॉर्ड हो भी गया। अरे मैंने कहा था मेरे सामने गाएंगे ये, हम तो बॉम्बे आना चाह रहे थे। हाँ तो अभी दोबारा गवा देंगे ना आप जब आओगे तो। अरे खुशबू जी को आप खुशबू जी को भी लीजिएगा गाने में, एक आध गाने में खुशबू जी को भी चांस दीजिए। एक्चुअली एक लड़की का नाम है खुशबू जैन, मैं उसको भी मिलाऊंगा आपसे, वो भी बहुत अच्छा गाती है, तो उसको ऑलरेडी मैं कमिट कर चुका हूँ। दो खुशबू नहीं हो सकते आपकी जारी में? नहीं नहीं, वो खुशबू तो खुशबू नाम तो इतना प्यारा है ना कि वो तो हरेक की जिंदगी में रहना चाहिए। अच्छा ये कैसे हुआ मुझे, सॉरी फोन में बात करें। अच्छा गाना बहुत अच्छा गा दिया विशाल जी ने, गाना हो गया रिकॉर्डिंग? आपको सुनाएगा थोड़ा सा? सर सर अभी अच्छा नहीं, नहीं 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 सर अभी रिकॉर्ड करेंगे जब डॉक्टर साहब आएंगे, अभी तो मैंने सीखा है, रिहर्सल किया सर के साथ। अच्छा तो रिकॉर्डिंग तभी होगी, मेरे सामने होगी आपकी, अब आपके सामने ही होगी सर। चलो ठीक है, तो अभी कौन सा गाना विशाल अभी आप गाना गाएंगे या कमाल जी या खुशबू जी, बताइए। मैं दो लाइनें सर गा देता हूँ क्योंकि सर के साथ मुझे अभी वो गाना करना है एक्चुअली, ये मतलब थोड़ा सा मैं आपके लिए और सभी डॉक्टर्स के लिए, हमारे देश के डॉक्टर और देश आज ऐसा है, आज थोड़ा प्रोग्राम 8:30 तक खत्म करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि तब तक आप जुड़े रहिएगा। मैं सर पूरी कोशिश करूंगा और दो लाइनें मैं गा देता हूँ किशोर दा की, कोशिश करूंगा गाने की। यस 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 यस। ओ मुझे देवता बनाकर तेरी चाहतों ने पूजा, मेरा प्यार ये कह रहा है मैं तुझे खुदा बना लूं, मेरे दिल में आज क्या है तू कहे तो मैं बता दूं, कोई ढूंढने भी आए तो हमें न ढूंढ पाए, मैं तुझे कहीं छुपा लूं, तू मुझे कहीं छुपा ले, मेरे दिल में आज क्या है तू कहे तो मैं बता दूं। आभार, धन्यवाद सर। वेरी सर दो लाइनें और मुलाकात कर रहा हूं जी, मैं आपकी मुलाकात करा दूं। आज कमाल खान साहब ने कमाल के गाने गाए हैं, ये लखनऊ से हैं और ये हमारे दोस्त हैं, और क्योंकि मैं भी लखनऊ का हूं तो इन्होंने
जब विशाल जी शुरुआत में नहीं थे तो इन्होंने ही फिल्म द ब्लैंक किया, लेकिन बहुत बढ़िया गाने गाए। तो अब हाँ ठीक है विशाल जी वापस आइए, आप क्या गाना चाहते हैं? मैं दो लाइनें और कमाल बहुत अच्छा गा रहे हैं, मैं तो कोशिश हूँ क्योंकि कमाल भाई बहुत सीनियर है, काफी लखनऊ में क्या पूरी देश दुनिया में उनका नाम है, कोशिश बड़प्पन है इस लायक समझते हैं मुझे। और अरविंद दिलीप साहब के सामने गाना मतलब ये मेरी मैं अपनी हैसियत नहीं समझता हूँ ना, क्योंकि लेजेंडरी म्यूजिक डायरेक्टर म्यूजिक कंपोजर हैं और किशोर दा लता जी का ही और सर तो हमारे अरविंद दिलीप साहब। ले तो मोगरे के फूल खिलते हैं कहीं, लब हिले तो मोगरे के फूल खिलते हैं कहीं, आपकी आंखों में क्या साहिल भी मिलता है कहीं, आपकी खामोशियां भी आपकी आवाज है, आपकी आंखों में कुछ महके हुए से राज है, आपसे भी खूबसूरत आपके अंदाज है, आपकी आंखों में कुछ महके हुए से राज है। थैंक यू, थोड़ा सा एक्चुअली मौसम चेंज हुआ है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, बस कोशिश छोटी सी। बहुत अच्छा गाते, बहुत अच्छा। आज ये बिना उसके है एक्चुअली, ये बॉम्बे में है आज, नॉर्मली इनका सिस्टम है पूरा दिल्ली में, उससे गाने गाए हैं। दिलीप जी कुछ गुनगुनाएंगे अभी आप या पहले इनका खुशबू जी का गाना ले लूं? खुशबू जी या विशाल जी अभी जुड़िएगा रहिएगा साथ में। हेलो खुशबू जी, सर मैं जुड़ा हूँ आपके साथ। हाँ जुड़े रहिएगा, फिर उसका कमाल जी का लेंगे, कमाल के गाने गाते हैं वो भी। जी बिल्कुल दिलीप सर, बहुत बहुत प्रणाम मेरा। और विशाल भाई आप तो आज दिलीप सर के साथ हैं बॉम्बे में, ऑल द बेस्ट आप लोगों को। थैंक यू सो मच। बोले चश्मा लगा के हमें चुरा लिया है, चुरा लिया है आपने। चुरा लिया है तुमने जो दिल को, नजर नहीं चुराना सनम, बदल के मेरी तुम जिंदगानी, कहीं बदल ना जाना सनम। Yeah.
देख पा रहा हूँ काफी लोगों को यहाँ पर, तो हम अभी जस्ट अभी आपका गाना सुना हमने, हमारे डॉक्टर विकास कोहली कार्डियोलॉजिस्ट कोहली है वो भी ज्वाइन किए, जस्ट थैंक्स फॉर कमिंग इन। दिलीप जी कुछ कहना चाहेंगे? डॉक्टर जे एम दुआ भी साथ में है हमारे अभी। नेक्स्ट गाना कमाल साहब आप कौन सा गाना गाएंगे? जीवन के दिन किशोर दा और मेरे साथ संजय हैं और मुझे बहुत फख्र है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ। संजय सक्सेना जी हमारे बीच में और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आज आप इतने बड़े बड़े लोगों के बीच में हम गा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया विवेक जी आपने मुझे यहाँ पे बुलाया, थैंक यू वेरी मच। और दिलीप जी को भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आज वो मैं उनको देख पा रहा हूँ और वो मुझे सुन पा रहे हैं। जीवन के दिन छोटे से ही हम भी बड़े दिल वाले, कल की हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम बतवारे। जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले, कल की हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम बतवारे। रंगीन मौसम ये खूबसूरत जमाना, जीने का रंगीन मौसम ये खूबसूरत जमाना, अपने यही चार पल हैं आगे है क्या किसने जाना। जीना किसे
आता है वो इसमें ही मौज बना दे, कल की हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम मतवाले, जीवन के दिन छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले, कल की हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम मतवाले। ये जिंदगी दर्द भी है, ये जिंदगी है दवा भी, ये जिंदगी दर्द भी है, ये जिंदगी है दवा भी, दिल तोड़ ही ना ही जाने जाने ये दिल तोड़ना भी, इस जिंदगी का शुक्रिया सदके है ऊपर वाले, कल की हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम मतवाले, जीवन के दिल छोटे सही हम भी बड़े दिलवाले, कल के हमें फुर्सत कहाँ सोचे जो हम मतवाले, सोचे जो हम मतवाले, सोचे जो हम मतवाले। वेरी गुड, वेरी नाइस, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। एक हमारे ये दिलीप जी भी हैं यहाँ पे, हमारे मिस्टर आईपी सिंह साहब हैं, वैसे तो दिल्ली पुलिस को रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन बहुत बड़े गाना गाते हैं, तो मैं इनको एक चांस देना चाहता हूँ, हम चाहता भी हूँ गाएं दिल से, एक गाना गुनगुनाइए आईपी सिंह जी। थैंक यू जी, नमस्कार सर, सभी गुणीजनों को मेरा बहुत बहुत प्रणाम, हृदय से प्रणाम, सबको शुभकामनाएं, अच्छे स्वास्थ्य की, सबको तहे दिल से प्रणाम, धन्यवाद धन्यवाद, सभी को नमस्कार। इजाजत सर, मेरे पास आज माइक गड़बड़ कर गया लेकिन मैं प्रोग्राम जरूर शरीक करूंगा, मुझे बहुत अच्छा लगा, थैंक यू। रफी साहब का गाना गाऊंगा सर, चले थे साथ मिलकर, बहुत प्यारा गाना, बहुत बढ़िया। चले थे साथ मिलकर, चले गए साथ मिलकर, चले थे साथ मिलके, चले गए साथ मिलकर, तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर, चले थे साथ मिलके, चले गए साथ मिलकर, तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर, चले थे साथ मिलके। समझ लो बात दिल की, तुम्हें दे गए दुआएं, चले थे साथ मिलके, चलेंगे साथ मिलकर, तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर, चले थे साथ मिलके।
बाल बस खराब हो रहे तो बताइए जो बड़ा प्यासा है ये दिल इस मदहोश कर दो भड़क उठे हैं शोले इन्हें खामोश कर दो हमारा होश ले लो हमें बेहोश कर दो चले थे साथ मिलके चलेंगे साथ मिलकर तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर चले थे साथ मिलके थैंक यू सर बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बढ़िया बहुत अच्छा बहुत बढ़िया बहुत अच्छा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया थैंक यू सर ये इंस्पेक्टर है दिल्ली पुलिस में हमारे दोस्त भी हैं देखिए इतना अच्छा गाना गा लेते हैं मोहम्मद रफी की आवाज निकालने की बहुत अच्छा इन्होंने प्रयास किया और काफी कुछ सफल भी हुए तो दुआ कुछ कहना चाहेंगे बहुत मजा आ रहा है बहुत पीपल फ्रॉम डिफरेंट डिपार्टमेंट डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोफेशंस दे आर कमिंग फॉरवर्ड एज इफ इट इज लेफ्ट हैंडेड जॉब बिल्कुल बाएं हाथ का खेल है उनके लिए बड़ा सुंदर लगता है अच्छा था आपने बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज किया डॉक्टर विवेक पर लेकिन फर्स्ट ऑफ दैट बिकॉज यू आर गिविंग मी सम अपॉर्चुनिटी टू से ऑब्वियसली यू आर लुकिंग सो हैंडसम योर ड्रेस इज सूटिंग यू सो मच एंड योर एज हैज कम डाउन बाय मोर देन 10-15 इयर्स यू डोंट लुक लाइक टू बी फादर ऑफ ए ग्रोइंग ग्रोइंग डॉक्टर क्या बात है My blessings and God bless you. God bless. Thank you so much. आप हमारे गुरु भी हैं हमारे आशीर्वाद के लिए आप अभी गाने दो तीन गाने और हैं आप साथ जुड़े रहिएगा आपने अच्छा गाना गाया आईपी सिंह साहब एंड एवरी आपको तीन सीरीज हो चुकी हैं सर डॉक्टर दुआ वी डिड द फर्स्ट वन 29 में उसमें दिलीप सेन साहब थे विशाल ने गाने गाए और काफी गाने हुए उसमें अपने कैलाश विजयवर्गीय साहब ने बड़ा अच्छे गाने गाए दो कैलाश जी ने दूसरा हुआ था उसके बाद नेक्स्ट सैटरडे को उसमें रामदास थावले साहब ने कई कपलेट दिए और पूरे उन्होंने पौन घंटे तक रुके उसमें तीसरा था उसके लास्ट वीक में उसमें अश्विनी चौबे साहब थे वो गाने सबके थे और काफी लोग गाना गाया और विशाल जी मिल रहे विशाल आज चले गए आज बॉम्बे लेकिन अश्विनी चौबे साहब ने पूरी स्पीच दी पौन घंटे की जो मिनिस्टर फॉर स्टेट यूनियन गवर्नमेंट में हेल्थ मिनिस्टर और आज चौथा है जोलराम साहब जुड़े हुए हैं और जयप्रताप साहब ने कहा था जुड़ने के लिए अखिलेश जी ने भी कहा था अभी तक आए नहीं है कोई बात नहीं तब तक हम लोग म्यूजिकल प्रोग्राम करते हैं कमाल जी आप गाना गाइए अपना कौन सा गाना गाइए खुशबू जी आप गाएंगी जी जैसा आपके लेट अस डू अ कमाल जी कमाल कमाल गाइए कोई मुकेश का गाना सुनाइए बढ़िया सा कमाल साहब या आपके दिमाग में जो भी हो एक हमारे साथ और एक एमेच्योर मिस्टर श्रीवास्तव वांट टू सिंग राकेश श्रीवास्तव अगर कोई बहुत बढ़िया भड़कता हुआ गाना किशोर कुमार गाएंगे तो उसके बाद आप तो थोड़ा एक दो अंतरे गा दीजिएगा लेकिन अभी कमाल साहब को शुरू करते हैं मैं एक डॉक्टर एक बहुत ही खूबसूरत सी जगजीत सिंह साहब की गजल सुना रहा हूँ आपको और ये उन लोगों को ट्रिब्यूट भी है जो आज हमारे बीच नहीं है और एक खूबसूरत सी गजल है ओ चिट्ठी न कोई संदेह जाने वो कौन सदे कहाँ तुम चले गई चिट्ठी न कोई संदेह जाने वो कौन सदे कहाँ तुम चले गई इस दिल पे लगा करके जाने वो सदे कहाँ तुम चले गई अब एको एको काम करिए
एक आह मेरी मन में हर वक्त यही है तो उस वक्त कहाँ थे कहाँ तुम चले गई अब यादों के कांटे इस दिल में चुभते हैं ना दर्द संभलता है ना मौसम रुकते हमें ढूंढ रहा है प्यार हम कैसे करें इकरार कि हाँ तुम चले गए चिट्ठी न कोई संदेश जाने को कौन सदे कहाँ तुम चले गए ओ कहाँ तुम चले गए ओ कहाँ तुम चले गए ओ कहाँ तुम चले गए एक और गजल है आपकी जो कौन सी है वो आपकी आवाज बहुत उमड़े सी रही है मैं आपको म्यूट कर रहा हूँ थोड़ी देर के लिए सबको म्यूट कर दीजिए सर ठीक है आप ओके ठीक है अच्छा खुशबू जी अपना गाना गाइए जी बिल्कुल Thank you.
बहुत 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 बढ़िया गाना गाया. किसी का और का कमेंट रिगार्डिंग दिस सॉन्ग? डॉक्टर दुआ आई थिंक राउंड्स पे हैं अपने. और विशाल जी आप कुछ गाना गाएंगे? यस सर. थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम है आपकी भी जी. ऐसा प्रॉब्लम होगी सर, बताइए. अच्छा एक हमारे आप रहिएगा, राकेश जी हैं वो गाना गाना चाह रहे हैं, और सुनील पाल साहब भी देख रहा हूं, देख पा रहा हूं उनको. सुनील भैया प्रणाम करता हूं. बड़े भैया कॉमेडी के किंग, आदरणीय बड़े भैया चरणेश्वर. वो म्यूट नहीं, वो अनम्यूट नहीं, अभी म्यूट हैं वो. अच्छा मास्क को पहनता न पहनता हुआ लेकिन आपको रोड क्रॉस करता हुआ आपके तरफ आ रहा हूं. डॉक्टर साहब मैं इजाजत चाहूंगी, मुझे मैं एक्चुअली ऑफिस में लॉगिन करके मैं गाना गा रही हूं. अरे वाह वाह वाह. आप अपने को म्यूट करके अपना वीडियो ऑफ करके सुनते रहिए. 10 मिनट हम भी खत्म करना है क्योंकि बहुत लंबा हो जाता है. विशाल जी के गाने से खत्म करेंगे. इसके पहले राकेश जी आप एक दो अंतरे सुनाइए, कौन सा गाना सुनना चाहते हैं? राकेश हैज रिक्वेस्टेड आउट ऑफ वे टू सिंग अ सॉन्ग किशोर कुमार के कोई गाना. विशाल जी इनको आप थोड़ा देखिएगा गाना गाता. आप तो डबिंग कर रहे हैं स्टूडियो में, गाना गा रहे हैं तो इनके बारे में बताइएगा. राकेश जी अनम्यूट करिए अपने आपको जल्दी से. एक काम कर, हाँ सही बात है, गाड़ी लेके आ जाएंगे घुमा के. हाँ अनम्यूट करिए अपने राकेश जी, अपने अनम्यूट करिए. आपके मोबाइल पे या कंप्यूटर पे अनम्यूट करना पड़ेगा आपको. तो सब कुछ काम कर लेंगे. एक बार फिर से दबाइए, गड़बड़ हो गया, फिर से दबाइए. नादा ना समझ पागल दीवाना, सबको अपना माना तूने मगर ये न जाना, मतलबी है लोग यहाँ पर मतलबी जमाना, सोचा साया साथ देगा निकला हो बेगाना बेगाना बेगाना, सपनों में मैं बेगाना बेगाना. गुजरे वो दिन बिछड़े वो दिन, आंखों से आंसू बहने लगे,
बहते ये आंसू कहने लगे ये क्या हुआ ये क्यों हुआ कैसे हुआ मैंने न जाना मतलबी जलूंगी यहाँ पर मतलबी जमाना सही तरीके लिए ना वाली छोड़ दे रहा हूँ भाई ओके था बहुत बहुत बढ़िया बहुत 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 अच्छा आपकी आवाज है अगली बार हम कोई मोहम्मद रफी गाना सुनेंगे अगली बार आपसे प्लीज स्टे विद अस और हम आप विशाल भाई हो या सुनील बाल जी कुछ कॉमेडी के आप एक थोड़ा बताएंगे बेस्ट कॉमेडी जो आपने अब तक रखी है बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू वेरी मच मैं आज आपको लेट जुड़ा क्योंकि मेरा भी ऑलरेडी कार्यक्रम था लेकिन विवेक जी आपकी बहुत तारीफ है कि आप दिल को विवेक से ठीक करते हैं कमाल करते हैं आप पूरी दुनिया आपको सलाम करती है और डॉक्टर को तो वैसे ही भगवान कहा जाता है लेकिन आप रियल में गॉड है दिल के गॉड है और अच्छे से सबके साथ पेश आते हैं विवेक विशाल जो है वो आपकी बहुत तारीफ करता है इतनी तारीफ करता है अभी कल गाना गा रहा था मेरे सामने कि तू प्यार है किसी और का तुझे चाहता कोई और है तो मैंने विशाल से कहा एड़े जब तुझे पता है कि वो प्यार है किसी और का उसे चाहता कोई और है तो तू टाइम पास क्यों कर रहा है या ये लड़की के बहुत लफड़े मैंने कहा कैसे बोले गाना पूरा सुनो कि तू प्यार है किसी और का तुझे चाहता कोई और है तू पसंद है किसी और की तुझे मांगता कोई और है तू नजर में है किसी और की तुझे देखता कोई और है तू जान है किसी और की तुझे जानता कोई और है मैंने कहा बहन कितने और है डॉक्टर एक छोटा सा चुटकुला याद आया सुना देता हूं कि एक बंगाली आदमी डॉक्टर के पास में गया आपको तो पता बंगाली जो होते हैं ओ को ओ बोलते हैं अजय को ओजय बोलेंगे रमन को रोमन बोलेंगे उनके अल्फाबेट्स में ए होता ही नहीं ओ से शुरू होता है ओबीसी के रियल समर्थक यही है तो एक बंगाली भाई डॉक्टर के पास में गए कहते हैं डॉक्टर दा हमको बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है हमको दो माँ है क्या है दो माँ कहा तुमको दो माँ है तुमको दो माँ है हाँ हमको दो माँ है तो बेटा अगर तेरे को दो माँ है तो ये तेरा प्रॉब्लम नहीं है ये तेरे बाप का प्रॉब्लम है नहीं सुनना नहीं सास का बीमारी बोले दो दो शादी करेगा तेरा बाप तो दो दो प्रॉब्लम हो गए अब जैसे डॉक्टर साहब को मैं विवेक गुप्ता जी को बधाई देना चाहूंगा तो मोदी जी की आवाज में दूंगा मित्र हमारे देश में कई सारे अनमोल रत्नों ने जन्म दिया है लेकिन डॉक्टर विवेक गुप्ता जी बहुत ही प्यारे और अनमोल रत्न है हमारा बस चले तो जल्द से जल्द इनको भारत रत्न दे दे क्योंकि कई लोगों को इन्होंने हार्ट का ऑपरेशन करके गरीबों की मदद की है सेवा की है और जो गरीबों की सेवा करता है वही सामने रियल में भगवान माना जाता है तो आपको हमारे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से एक पार्टी अगले साल मिलेगी और उस पार्टी में आपको भारत रत्न अवार्ड भी मिलने की पूरी संभावना है इस बात के लिए हम प्रार्थना करेंगे बाकी मेरा छोटा भाई और आपका मोटा भाई भी कुछ कहना चाहता है भारतीय जनता पार्टी ने डॉक्टर विवेक गुप्ता जी को इस पद के लिए हमेशा पसंद किया है और हमारा पार्टी का समर्थन दिया है कि वो सदैव देश की सेवा में लगे रहते वो कभी भी कोई जुमलेबाजी नहीं करते कोई वादा नहीं करते वो प्रयत्न करते उनका प्रयत्न हमेशा सफल रहता है इसके लिए पूरी पार्टी की तरफ से आपको हमारा पूरा समर्थन है आप हमेशा इसी तरह से कार्य करते रहे हम आपके साथ में जय हिंद बहुत बढ़िया आपने मिमिक्री की बहुत अच्छी हमको तो लगा मोदी जी और अमित शाह साहब आगे साथ में बहुत अच्छा लगा डॉक्टर साहब और भगवान करे ईश्वर करे आप ऐसे ही हंसते रहें लोगों को हंसाते रहें
और कौमी अभी के हर मुकाम पे अपना घर बसाते रहे। आप जियो हजारों साल, रहो हमेशा खुशहाल, और क्योंकि आप हो इस देश के लाल, यही तहे दिल से दुआ दे रहा है रतन नोरा और सुनील पाल, लव यू ऑल। थैंक यू। ये भाई अच्छी बात बताई आपने, वैसे मोदी जी भी पर्सनली जानते हैं भाई ने, और अपने अमित शाह साहब भी काफी दोनों का फोटो देखा मैंने आपका। यस, फोटो देखा मैंने आपका। 12 साल का, 11 साल हो गए पर्सनली जब से वो मुख्यमंत्री थे वहां पे। जी तब और तब उन्होंने कहा डॉक्टर साहब क्या चाहिए अहमदाबाद में, हम लोग बैठे थे, हमने कहा कोई जरूरत ही नहीं, हमें काम ही सोचा नहीं, हमने कहा क्या पता प्रधानमंत्री हो जाएंगे उस समय, nobody knew 2011 2010। सर दिल्ली किसी के हाथ में हो, दिल्ली किसी के भी हाथ में हो, लेकिन दिल आपके पास। मैं कहा बड़े भैया को प्रणाम करता हूँ, चणेश्वर आदरणीय बड़े भैया। विशाल द ग्रेट, विशाल द ग्रेट, विशाल बहुत ही टैलेंटेड इंसान है, बहुत ही गुड लुकिंग इंसान है, बहुत ही प्यारा इंसान है, ऐसा उसका खुद का मानना है। सब आशीर्वाद भैया, सब आशीर्वाद, ऐसा उसका खुद का मानना है, लेकिन अब उसको देख के हम भी मानने लगे। नहीं या बहुत बहुत धन्यवाद फॉर कमिंग इन, अभी जुड़ी रहेगा, दो केवल दो गाने रह गए हैं, एक विशाल जी गाएंगे और दूसरे कमाल जी गाएंगे। कमाल जी को पहले ले लें। यस सर, मैं अभी कर देता हूँ, डबिंग करूंगा सर, थोड़ा इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि मैं देख लीजिए सर, ये मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए माइक के सामने ही हूँ सर। भैया दिलीप सर के साथ हूँ, दिलीप साहब के साथ, दिलीप सैन साहब अंदर है। आपने ये थोड़ा सा आपको बुला लेते हो तो मैं प्रोग्राम वहीं करता वहीं से। सर अभी रिकॉर्ड नहीं किया है, गाना दो दिन के बाद रिकॉर्ड होगा, आज तो रिहर्सल कर रहा हूँ। चलो बहुत बधाई, ये गाना रिकॉर्ड नहीं किया। तो एक काम करें, लास्ट गाना ही आपका लेंगे, मैं सोच रहा हूँ कमाल जी को एक ले लें, क्योंकि खत्म करना है प्रोग्राम। नहीं नहीं सर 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 सिर्फ दो लाइनें मैं गा देता हूँ, क्योंकि मुझे रिहर्सल करना है, और सर अब बहुत क्षमा ये आवाज गड़बड़ आ रही है, आपकी आवाज नहीं आ पा रही इसमें, बहुत ब्रेक हो रही है। निराश नहीं करता और मेरे विवेक गुप्ता जी को कोई निराश कर ही नहीं सकता। हेलो, अभी आवाज गड़बड़ आ रही है आपकी। हमारी आवाज गड़बड़ आ रही है, अब आ रही है सर आवाज? नहीं अभी नहीं, अभी भी बहुत ब्रेक हो रही है। अब आ रही है सर? हमारे भाई साहब, हमारे भाई साहब विमल गुप्ता जुड़े हुए हैं नोएडा से। आपकी आवाज गड़बड़ है, अब मैं तब तक कमाल जी के ले लेता हूँ गाना। कमाल जी जी सर, कौन सा गाना सुनाएंगे? आखिरी गाना है ये आज के शाम का। मैं किशोरदा का फूलों के रंग से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। हालांकि मेरा ये दोनों नहीं है, मैं एक्चुअली गजल ज्यादा गाता हूँ, लेकिन चूंकि ये प्रोग्राम है थोड़ा सा सबके लिए, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं ये आपको सुनाऊं। और बहुत बहुत एक बार फिर से सबका शुक्रिया जिन्होंने, जो इससे जुड़े हुए हैं उनको सबको मेरा प्रणाम, और हम लोगों का, संजय का और हमारा। और बहुत अच्छा लगा आपने मुझे यहाँ पे बुलाया, मैं बहुत ऑनर महसूस कर रहा हूँ अपने को। चलिए एक बहुत ही खूबसूरत सर गीत। फूलों के रंग से, दिल की कलम से, इसको लिखी रोज बातें, कैसे बताऊं किस किस तरह से, पल पल मुझे तू सताती, तेरे ही सपने लेकर के सोया, तेरी ही यादों में जागा, तेरे ख्यालों में उलझा रहा यूं जैसे के मालाओं में धागा। हाँ बादल बिजली चंदन पानी, ऐसा अपना प्यार लेना होगा जन्म हमें कई कई बार। हाँ
कितना मधुर कितना मधुर तेरा मेरा प्यार देना होगा जन्म हमें कई कई बार सांसों की सरगम धड़कन की बीना सपनों की गीता जली तो दिल की गली से बहके तो हरदम कैसी जुही की गली तो छोटा सफर हो लंबा सफर हो सोनी डगर हो या मीना क्या तू आए मन हो जाए भीड़ के बीच अकेला हाँ बादल बिजली चंदन पानी ऐसा अपना प्यार तेरा होगा जन्म हमें कई कई बार पूरब हो पश्चिम उत्तर हो दक्षिण तू हर जगह मुस्कुराए कितना भी जाऊं मैं दूर तुझसे उतनी तो पास आए आधी ने रोका पानी ने टोका दुनिया ने हंसकर पुकारा तस्वीर तेरी लेकिन लिए मैं कर आया सबसे किनारा हाँ बादल बिजली चंदन पानी जैसा अपना प्यार बिना होगा जन्म हमें कई कई बार Thank you very much. बहुत बढ़िया, very nice, बहुत अच्छा आपने गाना गाया. और ये तो किशोर कुमार का one of the most I think well sung song. बहुत बढ़िया. विशाल जी आप आएंगे? विशाल जी सर मैं शायद स्टूडियो में हूँ इसलिए मैं भी हो सकता है मैं बहुत क्षमा प्रार्थी हूँ आज के लिए आप सभी लोगों से. अगर तो आ रही आवाज तो बता दीजिए. काफी ब्रेक कर रही है आप, काफी काफी ब्रेक कर रही है आवाज आपकी, बहुत ब्रेक कर रही है. सर मैं आज स्टूडियो में हूँ और मुंबई के अंदर बहुत ज्यादा वेदर चेंज है, बारिश बहुत तेज हो रही है इस समय. अच्छा तो आज के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ आप सभी डॉक्टर से और जितने भी लोग हैं उनसे सबसे हाथ जोड़ के विनती है क्षमा प्रार्थी हूँ. लेकिन अगले शो में आवाज ठीक आ गई, कोई अंतरा कर सकते हैं, आप ब्रेक नहीं कर रही है. बिछड़ा हमें दिलवर बिछड़ जाए कहीं हम मगर और सुनी सी लगे तुम्हें जीवन की ये डगर हम लौट आएंगे तुम यूं ही बुलाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना कभी अलविदा ना कहना
कभी अलविदा ना कहना। जय हिंद, जय भारत, और सभी डॉक्टर्स को मेरा दिल से प्रणाम, दिल से सलूट। थैंक यू सो मच। बहुत बढ़िया। एनी लास्ट वॉइस फ्रॉम आईपी सिंह? कोई एक अंतरा गाना है या इसको वी शुड मेक द मीटिंग क्लोज? सर एक गा देता हूं। थैंक यू सर। दो रफी साहब की आभार आपका, सबका थैंक यू। बहुत प्यारा सा नगमा है सर, तो इजाजत है तो मैं गा देता हूं। दूर रह कर ना करो बात, करीब आ जाओ। दूर रह कर ना करो बात, करीब आ जाओ। आज बस मैं नहीं जज्बात, करीब आ जाओ। थैंक यू सर, टाइम की कमी है। बहुत बहुत पूरा गाना बहुत बहुत। विमल भाई साहब कुछ कहना चाहते हैं? बस स्मॉल वर्ड। हमारे मिस्टर विमल गुप्ता इज ए पास्ट एक्साइज सुप्रीम, एक्साइज में यू वांटेड टू से समथिंग, या नेक्स्ट टाइम आपका गाना सुनेंगे? आपका म्यूट है, आपको अनम्यूट करना पड़ेगा। अनम्यूट करिए उसको। अभी अनम्यूट नहीं हुआ आपका, आपको मोबाइल पे है या जिसपे भी है आपको अनम्यूट करना पड़ेगा। नहीं हो पा रहा है, आप अनम्यूट कर लीजिएगा। कमाल साहब कुछ एक लास्ट अंतरा, बस लास्ट अंतरा, बस फाइनलाइज। मन नहीं भर रहा पूरा, लेकिन एक हेलो भी। हाँ आवाज आ गई आपकी, बताइए विमल भाई साहब। यस यस यस, मैं अगली बार गाना गाऊंगा। हाँ यस, आप भी अच्छा गाना गाते हैं। इस सरल विमल से अभी कविताएं भी लिखते हैं, ये सरल विमल के नाम से। ठीक है, हाँ बताइए कमाल साहब एक लास्ट। जी जरूर, चलते चलते। हाँ बस चलते चलते, लास्ट वन एक अंतरा। यस चलते चलते। किशोर दा का, चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। रोते हंसते बस यूं ही तुम गुनगुनाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। प्यार करते करते हम तुम कहीं खो जाएंगे, इन्हीं बहारों के आंचल में थके सो जाएंगे, हम लौट आएंगे। तुम यूं ही बुलाते रहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस। लास्ट वर्ड फ्रॉम डॉक्टर दुआ, फिर हम इसको मीटिंग को ऑफ करते हैं। या आई वाज टेकिंग राउंड इन अपोलो, सडनली आई सॉ योर मैसेज, आई सेड आई मस्ट पार्टिसिपेट एंड रियली एंजॉयड, आई लेफ्ट माय राउंड इन बिटवीन, आई नाउ स्टार्ट माय राउंड, एंड गॉड ब्लेस यू एंड गो ऑन कीपिंग दिस टाइप ऑफ एंगेजमेंट्स सो दैट वी आल्सो हैज सम ब्रेक फ्रॉम आवर बिजी शेड्यूल and do enjoy. God bless you. Thank you very much, Vivek. God bless. Well, it was a great pleasure to have you. Last year, last time Mukul Verma aur kafi log jude hue the, lekin is baar mein aapne aake hum log ko kehte na moral high kar diya. Thank you very much. You're welcome. Bye bye. I think now it's 9 pm aur sabki ijazat ke sath main batana chahunga, samap karna chahunga is meeting ko. Ki aaj hum log kya Joel Ram sahab aaye the, Mr. sahab, aur unka aashirwad raha, Khushbu ji ne gaane bahut gaaye, Kamal sahab ne gaaye,
विशाल श्रीवास्तव, दिलीप सेन मुझे कंपोजर भी, उन्होंने एक दो तीन अंतरे गाए और अपना ब्लेसिंग दी, और काफी लोगों से जुड़े, आईपी सिंह जो इंद्रपाल सिंह जो इंस्पेक्टर है दिल्ली पुलिस में, उनकी आवाज मोहम्मद रफी से मिलती है थोड़ी बहुत, लेकिन अच्छा गाना गा लेते हैं। और एनीबडी एल्स, और जस्ट आई वांट टू क्लोज दिस मीटिंग नाउ। डॉक्टर देवव्रत राय, हु इज अ जनरल सेक्रेटरी इन सेक्रेटरी जनरल इन सीएसआई, देन डॉक्टर मृणाल गांधी दास, इमीजिएट पास्ट प्रेजेंट ऑफ सीएसआई एंड लॉट ऑफ अदर पीपल, डॉक्टर पी के अशोकन, डॉक्टर पहला जानी, बहुत ही वन ऑफ द गॉड फादर्स ऑफ कार्डियोलॉजी, इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी इन बॉम्बे, दे ऑल ज्वाइंड, और ये फेसबुक लाइव पे गया है, एंड नॉट ओनली इन माई फेसबुक लाइव बट ऑल्सो ऑन द विशाल श्रीवास्तव पेज। सुनील पाल साहब ने कुछ एक दो चुटकुले गा दिए, और अब मैं इसको मीटिंग क्लोज करता हूँ, अभी सबकी आ गया हो तो कैन आई क्लोज दिस मीटिंग नाउ। विश यू ऑल द बेस्ट सर, लुकिंग फॉरवर्ड सच शोज सो मच। नेक्स्ट वीक में, नेक्स्ट सैटरडे फिर करेंगे एक घंटे सवा घंटे के लिए। थैंक यू वेरी मच। कल सुबह मुझे हरिद्वार निकलना है 5 बजे सुबह फॉर द योगा प्रोग्राम, डॉक्टर दुआ सुबह 5 बजे निकलना है, इट विल बी टू टाइट। ऑल द बेस्ट, सो मच डॉक्टर वेद जी, नमस्कार। डॉक्टर वेद जी नमस्कार। सुनील पाल जी ने चुटकुले नहीं गए, उन्होंने हकीकत बयान करा है, और हम चाहते हैं आने वाले टाइम में वो सब पूरा हो। उन्होंने आवाज अच्छी निकाली मोदी साहब की, और नहीं, और जो उन्होंने आपके लिए जो बोला है वो हम चाहते हैं आने टाइम में बहुत जल्द पूरा हो। चलिए, थैंक यू सो मच, थैंक यू। ब्लेसिंग सुनील पाल साहब ने बिल्कुल सच कहा है आपके लिए, बिल्कुल बिल्कुल। सुनील पाल साहब ने बिल्कुल सटीक शब्द कहे आपके लिए, यू डिजर्व फॉर दैट। नहीं, डॉक्टर सिंघवी साहब होते अभी तो बहुत खुश होते इनके लिए, और शायद उससे कहीं आगे निकल चुके होते अभी तक। एलएम सिंघवी साहब के साथ काम करते थे नवीन चंद पांडे जी, डॉक्टर लक्ष्मीमल सिंघवी जो हाई कमिश्नर थे यूके के, और अभिषेक सिंघवी के फादर, उनका काफी हमारा दुलार था हमारे ऊपर, आई वाज सो ब्लेस्ड विद हिम। ओके, थैंक यू वेरी मच। लेकिन उन्होंने अच्छी बातें बताई, कुछ आवाज अच्छी निकाली उन्होंने, बढ़िया, थैंक यू सो मच, थैंक यू। आई रियली थैंक एवरीबडी हु जॉइंड एंड दोज हु आर वॉचिंग ऑन फेसबुक लाइव, and all the best for the next time, and Kamal sahab, thank you very much, next time we'll meet again this Saturday or iske baad wale Saturday, thank you, good night.